कितनी थी अदरक ज़रा। संगीत तो थोड़ी थोड़ी सी दूँगी। हेलो जी, राम राम जी सारे ने, कैसे हो आप सब? उम्मीद करो सारे बढ़िया होंगे और मैं भी बढ़िया हूँ। और आपका अपने चैनल आशा कुंड ऑफिशियल में स्वागत है। और टाइम हो गया है शाम के 5:30 और लोग की स्टार्टिंग शाम के 5 बजे 5:30 बजे तक करी है। और देखो बारिश आ है और बारिश में कपड़े धोने पड़े आज। और ये पहली बार बनाया हमने घर पर, तो इसको गलते ये भी ये बनेंगे खाली बेटी ये मना क्या
और आज का व्लॉग आपने कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए। व्लॉग थोड़ा सा भी पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट, और जो नए हो चैनल सब्सक्राइब करियो। और फिर मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए सराहना, राम राम, बाय बाय, टेक केयर, बाय बाय सराहना, बाय बाय।